नमस्कार दोस्तों, मैं मयंक अग्रवाल, सीनियर न्यूरोथेरेपिस्ट। पिछले 10 वर्षों से न्यूरोथेरेपी की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज की वीडियो में बात करेंगे गले से रिलेटेड। अगर गले में ठसका लग रहा है, बार बार निगलने में तकलीफ हो रही है, आवाज़ भारी हो रही है, खांसी बार बार उठ रही है, खांसी की वजह से गले में कोई इशू क्रिएट हो रहा है, तो कैसे हम न्यूरोथेरेपी में वोकल पॉइंट देके गले के उस ठसके को, उस खांसी को, उस धसके को, मतलब कोई भी रिलेटेड, गले से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, तो कैसे हम वो वोकल पॉइंट देके उस चीज़ को ठीक कर सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे उसको ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले मरीज के गले में पाउडर लगा देंगे। पूरा एक कान से लेके पूरा दूसरे कान तक पूरा गले के एरिया को कवर करेंगे, पाउडर लगा देंगे। पाउडर लगाने के बाद 1 बाय 1 फिंगर से इसको अप एंड डाउन करेंगे, ठीक है। कम से कम गैप में ऊपर से नीचे की तरफ रबिंग करेंगे और जहाँ से शुरू करा वहाँ पे वापस जाएंगे। फिर ये 3 उंगली से इसको क्लॉकवाइज करेंगे। ये 3 उंगली बनाएंगे और यहाँ पे इसको नीचे, ऊपर से नीचे की तरफ क्लॉकवाइज करेंगे। कम से कम गैप में इसको क्लॉकवाइज करेंगे, ऊपर से नीचे की तरफ। और फिर वापस जाएंगे। ये कंप्लीट करने के बाद दोनों हाथों को साइड में रखेंगे गले के और आगे से पीछे की तरफ इसको रबिंग करेंगे। और फिर पीछे से आगे करेंगे, 4-5 बार आगे से पीछे, 4-5 बार पीछे से आगे। और लास्ट में इसको रिलैक्स कर देंगे। सिर्फ इतना करने से ही गले से रिलेटेड आवाज़ भारी हो रही है, निगला नहीं जा रहा है, निगलने में दर्द हो रहा है, आवाज़ से रिलेटेड, गले से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, खांसी से रिलेटेड, खांसी की वजह से कोई दिक्कत हो रही है, तो इतना करने से वो दिक्कत ठीक हो जाएगी धीरे धीरे, और जो धसका वगैरह है वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और जानकारी लेने के लिए ये डिस्क्रिप्शन में जाकर मेरे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, और मेरी आने वाली वीडियो से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप कोई वीडियो बनवाना चाहते हैं किसी भी प्रॉब्लम से रिलेटेड, तो मेरे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके मुझे बताएं। कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी आपकी डिमांड को मैं पूरी कर पाऊँ। थैंक यू।